मेरी पॉइंट बता दिए, सीढ़ी में मेरी पॉइंट नहीं बताया। पेड़ पर चढ़ना, पेड़ में चढ़ गया, दिमाग में चढ़ गया। खत्म नहीं करती तो जाए चढ़ जाती है पेड़ में। क्या खत्म नहीं करती थी ये छोड़ तो नहीं रहा है सब दार जगा रहा है पेड़ पर चढ़ भी नहीं सका फिर झाड़ू का तो बहुत ही बेचने यार, बीमारी का। वो चक्कर काटना कोई बीमारी बताइए ना वक्त चक्कर काटना चक्कर काटना। अरे यार समझो यार घर वाले अलग परेशान कोई मतलब नहीं यार भैया तो घर वाला परेशान अभी तो गए भैया जो नहीं कर सकता मैं माला उसकी कन्या रहती है। तो फिर हम क्या कर रहे हैं संतोष यार हमारे लिए जवाब काम नहीं कर रहा ये मेरा है क्या? पालेगी वाला दे दूँ। और कॉलेज वाला, अरे ये सब खाया थे कुत्ते। अरे खाने को तो सब खा जाएंगे मेरे को तो कुछ नहीं है अच्छा ये या वो वाला दे दो तो देते हो। संतोष देखो यार चाचा मेडिकल में छोकरी चाचा क्या करें यार गाने का बुद्धि है। अब वो गायत्री जो है वो उससे चटने रहती थे काची से तो उससे चटने रहते वो गया वो देख पड़ा सब साड़ी बढ़ती काची बढ़ी नहीं थी और सभी गाड़ी रखता था कैसी रहते थे क्या करें सर तू बात कर चक्कर काटना ऐसा तो चक्कर काटना है ना